हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरजी स्टूडियो। इस वीडियो में मैं आपको सैमसंग की 7 किलोग्राम फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन की जानकारी देने जा रहा हूं, जो कि इंपीरियल सिल्वर डायमंड ड्रम में अवेलेबल है। और इस प्रोडक्ट को लेने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके अमेजन से ये प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन का जो कंप्लीट फिगर है ये यहाँ पे दिखा रहे हैं। ये इसका कंप्लीट पिक्चर है इस वॉशिंग मशीन का, जो कि सैमसंग की 7 किलोग्राम फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है। इसकी मैं यहाँ पे डिटेल बता रहा हूँ आपको। सैमसंग 7 किलोग्राम फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन, प्रोडक्ट नंबर है WA7OA4002GS/TL इंपीरियल सिल्वर डायमंड ड्रम। इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है MRP 19,800 है, जो इस प्राइस पे मिल जाएगा ये 17,290। फ्री शेड्यूल डिलीवरी है। इसमें आपकी 2,510 रुपीज़ की सेविंग हो रही है, 13% की। इन स्टॉक सोल्ड बाय क्लाउडटेल इंडिया एंड फुलफिल्ड बाय अमेजन। साइज इसका 7 किलोग्राम साइज है। अलग अलग साइजेज में अवेलेबल है ये, 6.2 किलोग्राम, 6.5 किलोग्राम, 7 किलोग्राम। स्टाइल नेम सेंटर जेट है। इस प्रोडक्ट की डिटेल इस प्रकार है। ब्रांड सैमसंग, कलर इंपीरियल सिल्वर, स्पेशल फीचर इन्वर्टर, आइटम डायमेंशंस 56.8 इंटू 54 इंटू 92.6 सेंटीमीटर, आइटम वेट 30,500 ग्राम्स, कैपेसिटी 7 किलोग्राम्स, सर्टिफिकेशन एनर्जी स्टार, एसेस लोकेशन टॉप लोड, साइकिल ऑप्शंस, बेडशीट टप क्लीन, डेलिकेट सोक प्लस, नॉर्मल क्विक वॉश नॉर्मल, वोल्टेज 220 वोल्ट्स। अबाउट दिस आइटम, इस आइटम के बारे में जो डिटेल में जानकारी है। फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन, अफोर्डेबल विद ग्रेट वॉश क्वालिटी, इजी टू यूज़। तो ये फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, जो कि अफोर्डेबल है और इसमें ग्रेट वॉश क्वालिटी है, इजी टू यूज है। कैपेसिटी इसकी 7 किलोग्राम है। सुटेबल फॉर फैमिलीज विथ 3 to 4 मेंबर्स। 7 किलोग्राम की कैपेसिटी और 3 से 4 जिन मेंबर्स की फैमिली के लिए सुटेबल है। मैन्युफैक्चर वारंटी 2 years ऑन प्रोडक्ट, 2 years ऑन मोटर, 680 RPM, हायर स्पिन स्पीड्स, हेल्प इन फास्टर ड्राइंग, नंबर ऑफ साइकिल 6। ऑल्सो इंक्लूडेड इन द बॉक्स, बॉक्स में जो इंक्लूड होगा 1 वॉशिंग मशीन, 1 एंटी रैट कवर, 1 ओनर्स मैनुअल, 1 OT होस, 1 ड्रेन होस, साइकिल ब्लैंकेट, डेलिकेट्स, इको टप क्लीन, नॉर्मल क्विक वॉश, सोक प्लस नॉर्मल। स्पेशल फीचर है इसमें एयर टर्बो, ऑटो स्टार्ट, चाइल्ड लॉक, मैजिक फिल्टर, टेम्पर्ड ग्लास विंडो, ड्रम टाइप डायमंड ड्रम, वाटर लेवल 5 लेवल्स। तो यहाँ पे आपको वॉशिंग मशीन की जानकारी दी गई है 7 किलोग्राम की, जो सैमसंग की फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है। प्रोडक्ट को लेने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके अमेजन से भी प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। वीडियो को अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।